दोस्तों आज क्या इस थार का होगा या फिर इस ट्रक का होगा, क्योंकि आज हम लोग कराने वाले हैं इन दोनों पावरफुल गाड़ियों में टोचन मुकाबला। हाँ तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं, लेकिन उसे देखने से पहले आज हर एक ऑफ रोडिंग किंग महिंद्रा थार लवर वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट में इन दोनों में से कोई एक स्पैम कर दो। दोस्तों इस टोचन मुकाबले को ध्यान से देखो और यह भी कमेंट में बताओ कि आखिर इन दोनों में से कौन जीता।